ये है चपोटले, चिकन चपोटले। ये इस तरह का होता है और फुल चीज़ से भरा हुआ। ये फुल स्पाइसी फ्लेवर है और ये मिलता है बादराबाद में, धोराजी की तरफ, बाइट्स फॉर लाइफ के नाम से। खा के देखते हैं इसको। इसके अंदर सॉस भी है, चिकन भी है, बहुत ही मज़े का है। और इसका जो प्राइस है वो 375 से 400 के दरमियान है और ये लार्ज है। इसमें 2 बंदे आराम से खा सकते हैं। मायोनीज से भरा हुआ, ये देखें। और इसके अंदर फ्रेंच फ्राइज, चिकन, मायोनीज, सॉस और चीज़। आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा।